वो डोली को लेफ़्ट टू राइट, राइट टू लेफ़्ट करके गीत गाते जा रहे हैं और वो बहुत ज़्यादा खुश है और वो जो डोली है वो फूलों की तरह डोल रही है। आपने देखा होगा जो पालकी का मूवमेंट होगा, जो होता है, जो पालकी मूवमेंट होता होगा, यानी जो पालकी का मूवमेंट है, यहाँ पर जो पोएटेस है वो ये शो करना चाहती कि जो गीत की खुशी है उन वेयरर्स को, जो वेयरर गा रहे हैं, उस गीत को डोली यानी दुल्हन भी गुनगुना रही है और जो गुनगुनाहट है वो उसके मूवमेंट में बिल्कुल साफ दिखाई दे रही है। Now next lines you see, she skims like a word on a foam of a stream. She flirts like a laugh from the lips of a dream. In this stanza, the poetess told about palanquin, यानी जो डोली है या जो दुल्हन है वो हमारे साथ हमारे कंधों पर टिकी हुई है, उसमें कोई भार नहीं है, यानी कोई भी बर्डन वेयरर्स फील नहीं कर रहे हैं। जैसे एक चिड़िया है, वो किसी नदी के बुलबुलों को छू करके गुजर रही है, ऐसा लगता है कि एक सपने के होठों से निकली हंसी की तरह तैरती हो। यानी जो वेयरर्स हैं वो डोली को उठाने में किसी भी तरह की कोई भी उन्हें तकलीफ नहीं हो रही है। और क्या महसूस कर रहे हैं? खुशी, लाफ फ्रॉम द लिप्स ऑफ अ ड्रीम। और वो उसको उठाते हुए इतनी खुशहाली महसूस कर रहे हैं, उनको इतनी खुशी होती है उस डोली को उठा करके कि इतनी ज़्यादा खुशी महसूस कर रहे हैं कि उन्हें डोली उठाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। गेली ओ गेली वी ग्लाइड एंड वी सिंग, वी वेयर हर अलोंग लाइक अ पर्ल ऑन अ स्ट्रिंग। यानी गैली, गैली का मतलब क्या होता है? सभी ने सुना होगा। गैली का मतलब बहुत हैप्पीनेस, खुशी, प्रसन्नता। यानी यहाँ पर पोएटेस ने जो उसके मूवमेंट में कितनी सरल है और उसको उठाने में उन्हें कितना आनंद आ रहा, कितनी खुशी मिल रही है, इसको फिर से दिखाने की कोशिश की है। गैली क्या मतलब अभी मैंने आपको बताया कि गैली का मतलब है आनंद के साथ। वो जब उस डोली को उठाते हैं तो उन्हें बहुत आनंद मिलता है, वो उस आनंद को फील करते हैं। यानी डोली उठाने वाले कहते हैं कि हमें इतना आनंद आ रहा है कि डोली को उठाने में, और हम गा रहे हैं और ऐसा लगता है कि एक धागे में मोती को उठा रखा हो। उन्हें जो डोली है वो इतनी लाइटली लग रही है, इतनी हल्की लग रही है कि उसकी कंपेयर उन्होंने मोती से की है, पर्ल से की है, कि जैसे उन्होंने किसी पर्ल को उठा रखा हो। सॉफ्टली ओ सॉफ्टली वी वेयर her along, she hangs like a star in the dew of our song. वेयरर्स कहते हैं, क्या कहते हैं कि हम उसे धीरे धीरे ले जा रहे हैं, प्यार से ले जा रहे हैं। जब वो डोली को उठाते हैं, सॉफ्टली ओ सॉफ्टली, यानी बहुत धीरे धीरे से उसे ले जा रहे हैं, प्यार के साथ ले जा रहे हैं। वो हमारे गीत में, यानी जो वो गाना गा रहे हैं, जो वो गीत गाते हैं, उसमें वो उन्होंने कंपेयर किया है कि हमारे गीत के ओस में तारे की तरह दिखती है। जो डोली है वो उनके गीत में तारे की तरह दिखती है, और जो हमारा गीत है, अगर ओस है, जो सुबह की नमी होती है, जो ओस की बूंदें होती हैं, अगर हमारा गीत ओस है तो उसमें वो तारों की तरह लगती है। उन्होंने डोली को तारों की तरह बताया है कि बेयरर्स कहते हैं अगर हमारा गीत ओस है तो उसमें वो तारे की तरह लगती है। हमारा गीत कितना भी अच्छा हो, लेकिन उस दुल्हन से अच्छा नहीं है। She springs like a beam on a brow of the tide. She falls like a tear from the eyes of a bride. Now, कवित्री यानी जो पोएटेस है वो ये दिखाना चाहती कि दुल्हन में कितनी आशाएं हैं, कितनी होप्स हैं, और डर भी है। अगर होप्स है तो डर भी है। और जो ब्रो यानी माथे के लिए आया है, ब्रो का यूज़ माथे से किया गया है, और उसकी आंखों में इतने आंसू हैं। क्यों आंसू हैं?
आंखों में तो आंसू हैं लेकिन होठों पे हंसी है। वो ऐसा इसलिए है क्योंकि वो एक घर को छोड़कर दूसरे घर को जा रही है। यानी शी फॉल्स लाइक अ टीयर फ्रॉम द आईज ऑफ अ ब्राइड। ब्राइड की आईज में आंसू हैं और होठों पे उसके हंसी है क्योंकि वो एक घर को छोड़कर दूसरे घर को जा रही है। इस चीज़ का थोड़ा सा उसे डर है। Oh lightly we glide and we sing, we wear her along like couple on a string. In these lines, the poetess is telling about the wearers. wearers का कहना है कि हम उसे बहुत ही प्यार से धीरे धीरे लाइटली ले जा रहे हैं और बहुत खुश हैं, गाने गा रहे हैं। वी वेयर हर अलॉन्ग लाइक कपल ऑन द स्ट्रिंग। और ऐसा उन्हें लग रहा है कि वो हमारे गीत में एक मोती की तरह डोल रही है। वेयरर्स ऐसा महसूस कर रहे हैं और उस डोली को उठाकर बहुत धीरे धीरे ले जा रहे हैं और बहुत प्यार से ले जा रहे हैं और ऐसा महसूस कर रहे हैं जैसे कि वो जो डोली है वो उनके गीत में एक मोती की तरह डोल रही हो। माय डियर चिल्ड्रन, I hope so. After listening this audio and seeing this video, you can understand very well this poem of Sarojini Naidu. Thanks.